अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको यूट्यूब साउंड्स इफेक्ट्स के बारे में बताऊंगा कि कैसे आप अपने यूट्यूब साउंड्स को बेहतर कर सकते हैं। साउंड इफ़ेक्ट्स एक ऐसी चीज़ है जिसके बिना ऑडियो और वीडियो ज़रा भी अट्रैक्टिव नहीं लगती। साउंड इफ़ेक्ट्स अगर यूनिक और फ्री मिले क्या ही बात है। वैसे आजकल दौर में कुछ भी फ्री नहीं मिलता। साउंड इफ़ेक्ट्स मिल तो जाते हैं लेकिन इनका सही इस्तेमाल ये सब माइंड का कमाल है। इसके बहुत से लेवल हैं और लेवल 1 पे जाते हैं आर्टिस्ट, म्यूज़िक बेल्ट और एपिडेमिक साउंड प्रोफेशनल साइट्स हैं। जो तुम्हें चाहिए वो कहाँ से लेना है ये ज़रूरी नहीं, बल्कि ज़रूरी है उसे इस्तेमाल कैसे करना है। जैसे ये देखो लेदर स्ट्रेच करने का है, मेटल क्रैक है। ये साउंड आप ट्रांजिशन में यूज़ कर सकते हैं। जगह जहाँ से ये मिलेगा यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी से फ्री मिल जाएगा, कोई कॉपीराइट नहीं आएगा। दूसरी साइट पिक्सअवे है, यहाँ भी आपको कॉपीराइट साउंड इफ़ेक्ट्स मिल जाएंगे। तीसरी साइट यूट्यूब सर्च है, यहाँ आपको दुनिया का हर साउंड मिल जाएगा। बस गौर से सुने, उसमें से अपना साउंड पर्सन सेलेक्ट करें और इस यूज़ करें। साउंड क्लाउड भी ऐसा ही है, लेकिन आपने साउंड को यूज़ कहाँ करना है वीडियो में, वो भी एडिट करके। साउंड से आप कई साउंड इफ़ेक्ट्स बना सकते हैं। यूज़ नंबर 1 ग्लिच साउंड। इससे आप साउंड को स्लो और फास्ट कर सकते हैं। इसके बाद लो पास फिल्टर है, जो पानी के अंदर वाला आवाज़ देता है। इसमें आप साउंड को हाई और लो कर सकते हैं। उसके बाद मल्टी ब्रांड कंप्रेसर, इससे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट्स बना सकते हैं। इसमें बहुत वैरायटी है। सिनेमैटिक फिल चाहिए तो साउंड को स्टैक करके देखो और फिर एक साउंड को दूसरे साउंड पे यूज़ करते जाओ और कमाल देखो। यूज़ करते जाओ और कमाल देखो। इससे आपको यूनिस्टिक आवाज़ मिलेगी। इनसे आप अपनी यूट्यूब वीडियोस को बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हो। अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे।